हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे खांसी की सिरप के बारे में, जो कि आपके लिए बहुत ही अच्छा लाभदायक है। ये है एस्ट्रासाइन डीएक्स सिरप। इसमें आपको डेक्स्ट्रामेथासोन, हाइड्रोमाइड, पेरिफेरामिन, क्लोरोफेरामिन देखने को मिल जाएगा, जो कि यह टेबलेट सिरप शुगर फ्री है। यह 100 ml का रहता है, जिसकी MRP मात्र 93 रुपये है। ये आपको दिन में 3 बार लेना है। 5 ml ले सकते हैं दिन में 3 बार। और यह बड़े 15 साल के ऊपर के लोगों के लिए है, जो कि बहुत ही अच्छा सिरप है। किसी भी प्रकार की सर्दी खांसी हो, जल्द से जल्द ठीक करने में मदद करता है।